भाई सर्व है ना, तो भाई कल अपने ट्रैक्टर में भाई फ्रंट वाले टायर भाई ट्रिपल हो चुके थे, जो भाई किसी के ट्रैक्टर में नहीं है, बिल्कुल किसी के में भाई 36-30 में वर्ल्ड इन फर्स्ट 36-30 जो है भाई अपना मनने लग रहा। फ्रंट वाला तो काम अपना कंप्लीट हो गया और पूरी हैवी सेफ्टी के साथ हो गया भाई। और अब भाई आज बैक वाले टायर पर काम करेंगे, स्पेशरों के भाई निशान लेने हैं। पहले वो 700 नंबर टायर जो ट्रैक्टर में वो निकालने हैं, उसके ऊपर एक 700 नंबर टायर और रखना पड़ेगा, फिर भाई निशान लगा के स्पेशर रेडी है। वैसे सुराग मरवाने हैं, हाइड्रा बुलानी पड़ेगी, टायर बहुत भारी है तो भाई हम तो उठाएंगे। लो भाई ट्रैक्टर अपना सुबह से जो भाई खोलने लग रहे थे, बारिश आगे दल गई तो भाई आगे से बूफर जो ढक दिए थे। आज भाई लाइट जो है चली गई, जब से आ नहीं रही वो मोटर जो है खराद वाली, जिसमें भाई सुराग करके बर्मा चलेगा प्लेट में, तो भाई लाइट 3 फेज की है। लाइट